कैसे आप लोग। तो कैसे मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूँ कैसे आप लोग कैसे आप लोग बैकग्राउंड लगा सकते हैं। फ्री बैकग्राउंड आप कैसे लोग को फ्रेड पा सकते हो बैकग्राउंड लगा कर। गाइस बहुत लोग यूट्यूब से ही बैकग्राउंड लगाते हैं, लेकिन मैं गाइस आप अगर केन मास्टर ये करते हो तो गाइस मैं आप लोगों को केन मास्टर के बारे में आप बताऊंगा कैसे आप लोग का बिना किसी टावर के साउंड को नहीं ले सके, मतलब नहीं ले सकते हो। तो गाइस मैं आप लोगों को पूरा वीडियो देखना मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कैसे आप लोगों को फिर बैकग्राउंड ले सकते हो। तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं, एक वीडियो लेना होगा। कोई भी वीडियो आप लेना चाहते हो तो अभी मैं ये वीडियो लेता हूँ, ठीक है। तो इसमें अभी आप यहाँ का तो ये है, मैं इसका भी साउंड को नीचे आपको कर देना है। और आप तो गाइस आपका यहाँ पे कोई व्यूज आपको लेगा है तो यहाँ पे रहेगा, उसके बाद आपको ऑडियो पर क्लिक करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे छोटी म्यूजिक डाउनलोड की रखा है कर रखा है। तो आप लोग भी यहाँ से इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ से आप लोग कुछ भी ले सकते हो। देखिए यहाँ पे बहुत ही बैकग्राउंड है। देखिए अब मैं बता देता हूँ, ये देखिए गाइस इस पर कोई कॉपीराइट नहीं पड़ेगा। देखिए गाइस कोई भी कॉपीराइट आपको नहीं ज़्यादा है। और ये भी है फनी से देखिएगा अच्छा लगा हम लाइक करना जरूर बिना लाइक किए जाना मत। देखिए ये देखिए गाइस देखा आप लोगों ने गाइस हमारा वीडियो को। तो गाइस चलो बिना लाइक किए जाना मत।